सब्सक्राइब कीजिए रमन क्लासेस यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारे नए वीडियोस के अपडेट पाने के लिए। कैसे हैं आप लोग। रमन क्लासेस में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रेलवे लोको पायलट टेक्नीशियन ग्रुप डी एग्जाम का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करंट अफेयर्स, जो कि आपका न्यू पैटर्न आधारित है। आपका इस बार का एग्जाम में करंट अफेयर से बहुत सारे क्वेश्चंस की आने की संभावना है, तो इसलिए ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका कि 17वें विश्व स्वास्थ्य सम्मेलन हाल ही में 2017 कहां पे आयोजित किया गया था? तो ऑप्शन है मॉस्को, नई दिल्ली, स्पेन या फिर जेनेवा। तो सही आंसर होगा डी नंबर, जेनेवा। चलिए दूसरा क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। भारत ने अपने सबसे वजनी डैश रॉकेट को श्रीहरिकोटा से अंतरिक्ष के लिए छोड़ा, तो आपको उसका नाम बताना है। उसका क्या नाम है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा JSLV Mark 3, इसको याद रखिएगा। चलिए तीसरा क्वेश्चन है आपका, इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल फॉर लॉ ऑफ द सी ITLOS, जिसका कि आपका फुल फॉर्म है, कि पहली भारतीय महिला के सदस्य के रूप में किसे चुना गया है? तो देखिए सही आंसर होगा आपका नीरू चड्डा। तो देखिए नीरू चड्डा जो है वो आपका फेमस वकील है और विदेश मंत्रालय की चीफ लीगल एडवाइजर बनने वाली भी वो भारतीय पहली महिला थी। तो इसके बारे में आप जान लीजिए। ITLOS जो है वो संयुक्त राष्ट्र की एक इकाई है जो कि समुद्र से जुड़े कानूनों पर फैसला लेती है। ये सब चीजें भी आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए चौथा क्वेश्चन चलते हैं। किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी ने जून 2017 में आयोजित ऑस्ट्रेलिया ओपन सुपर सीरीज जीता? तो देखिए इसका सही आंसर होगा आपका सी नंबर, किदम्बी श्रीकांत। चलिए पांचवा क्वेश्चन है आपका, फ्रेंच ओपन 2017 मिक्स डबल का खिताब रोहन बोपन्ना जो कि भारत और क्रिबिला डिवोस्की जो कि कनाडा से हैं ने किसको हराकर प्राप्त किया? तो आपको नाम बताना है। तो देखिए इसका सही आंसर होगा आपका ए नंबर, अन्ना लेना और आपका रॉबर्ट फरा, ये याद रखिएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपका पूछा जाता है आजकल। तो चलिए फ्रेंच ओपन के बारे में और भी कुछ हम लोग जान लेते हैं। तो चलिए रोहन बोपन्ना जो है वो आपके ग्रैंड स्लैम जीतने वाले चौथे भारतीय बन गए हैं। बोपन्ना से पहले जो है लिएंडर पेस, महेश भूपति और सानिया मिर्जा ही ग्रैंड स्लैम का खिताब अभी तक जीत पाए हैं। चलिए फ्रेंच ओपन के बारे में हम लोग थोड़ा जान लेते हैं। देखिए फ्रेंच एकल पुरुष ओपन का खिताब स्पेन के राफेल नडाल ने जीता। तो ये उनका 10वां फ्रेंच खिताब है। तो किसको हराकर जीता है? स्टैन वारिका जो कि स्विट्जरलैंड के को हराकर जीता है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है। पुरुष ओपन में आपके जीता है। उसके बाद महिला ओपन का यदि आपसे पूछता है तो याद रखिएगा जेलेना ओस्टापेंको जो कि आपका लोवाटिया से है और इनका यह आपका प्रथम ग्रैंड स्लैम खिताब है। तो किसको हराकर जीता है? सिमोना हेलेप को। तो देखिए आजकल क्वेश्चंस ऐसा भी पूछता है कि आपका राफेल नडाल किस कंट्री से रिलेटेड है, तो ये भी आपको पता होना होगा। ये आपका स्पेन से है। आपका कंट्री नाम भी आजकल पूछता है। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में काजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में आयोजित संघाई सहयोग संगठन SCO के सम्मेलन में डैश को किसकी सदस्यता दी गई? तो आपको बताना है कि अभी हाल ही में एक सदस्यता दी गई है, तो आपको बताना है कौन सा कंट्री को। तो देखिए ये आपका भारत और पाकिस्तान दोनों को इसकी सदस्यता दी गई है। चलिए इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखिए संघाई सहयोग संगठन जो है एक राजनीतिक, आर्थिक और सुरक्षा सहयोग का संगठन है। इसकी शुरुआत चीन और रूस के नेतृत्व में यूरेशियाई देशों ने की थी। जून 2001 में संघाई सहयोग संगठन की स्थापना हुई। भारत और पाकिस्तान को सदस्यता मिलने के बाद इस समूह की सदस्यों की संख्या टोटल आपकी 8 हो गई और इसमें आपके टोटल सदस्य हैं चीन, रूस, काजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान और आपका भारत और पाकिस्तान। तो टोटल आपके 8 हो गए। चलिए आगे 7वां है आपका, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संघ IEA के अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो आपका ऑप्शन है देखिए इसमें से। तो इसमें सही आंसर जो होगा बी नंबर, कौशिक बसु को IEA का अध्यक्ष चुना गया है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं हम लोग। देखिए भारतीय अर्थशास्त्री कौशिक बसु ने 23 जून 2017 को अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संघ के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है और 3 साल के लिए पद की सेवा पे वो रहेंगे और
इससे पहले 2012 से 16 तक विश्व बैंक के वरिष्ठ उपाध्यक्ष और मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में भी उन्होंने काम किया। चलिए 8वां नंबर क्वेश्चन है आपका, अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन ने भारत में F-16 लड़ाकू विमान बनाने के लिए भारत के किस कंपनी समूह से करार किया है? तो चलिए सही आंसर इसका मैं बता देता हूं, ये आपका टाटा होगा, ए नंबर सही आंसर है। चलिए F-16 की हम लोग विशेषता देख लेते हैं। F-16 फाइटर फल्कॉन एक इंजन वाला सुपरसोनिक मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट है। ये आपका 4th जनरेशन का सबसे आधुनिक फाइटर जेट है। इसमें एडवांस रडार सिस्टम, वेस्ट जीपीएस नेविगेशन इसकी खासियत है। एडवांस हथियार से लेस इस एयरक्राफ्ट में एडवांस स्नाइपर टारगेट पॉड भी है। और आपका F-16 की अधिकतम जो गति है आपका 1500 मील प्रति घंटे है। चलिए 9वां क्वेश्चन है आपका, भारत और रूस के बीच डैश में न्यूक्लियर पावर प्लांट की 2 नई यूनिटों के लिए एग्रीमेंट हुआ है। तो आपको बताना है वो पावर प्लांट का नाम आपको बताना है। तो देखिए ये आपका जो सही आंसर होगा ये आपका होगा कुंडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र, जो कि आपका तमिलनाडु में। और भी ऑप्शन जो है उसमें देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है आपका, कभी कभी आपका पूछता है कि परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है वो कहाँ पे है। तो मैंने आपका नाम लिख दिया, जैसे तारापुर आपका महाराष्ट्र में है, रावत भाटा राजस्थान में है, काकरापार आपका जो है गुजरात में है। तो ये सबसे भी क्वेश्चंस आपका कभी कभी आता है, तो ऑप्शन थोड़ा देख लीजिएगा आप लोग। चलिए और भी कुछ आपका एग्रीमेंट हुआ है भारत और रशिया के बीच में, तो देख लीजिए, जैसे कि आपका ट्रेड, टेक्नोलॉजी, रीजनल कोऑपरेशन और डिफेंस सेक्टर में करार हुआ है आपका। दूसरा जो हुआ है आपका अहम, कि दोनों देशों की सेनाओं मिल करके इस साल जो है आपका संयुक्त सैन्य अभ्यास करेगी, जिसका नाम जो होगा आपका इंद्र। इंद्र जो है आपका कभी कभी पूछता है कि ये एक्सरसाइज कौन कौन देश कंट्री मिल करके करता है, तो आपका भारत और रूस होगा। चलिए 10वां क्वेश्चन है आपका, द इमरजेंसी इंडियन डेमोक्रेसी डार्केस्ट आवर नामक जो है पुस्तक किसने लिखी है? तो चलिए सही आंसर आपका होगा ए नंबर सूर्य प्रकाश। चलिए 11 नंबर हम लोग क्वेश्चन चले जाते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार को उनकी कन्याश्री प्रकल्प योजना के लिए संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार प्रदान किया गया? तो देखिए सही आंसर होगा आपका डी नंबर पश्चिम बंगाल। तो चलिए इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए समावेशी सेवाओं और सहभागिता के द्वारा सबसे ज्यादा गरीब और सर्वाधिक संवेदनशील तक पहुंचने की श्रेणी में प्रथम स्थान प्राप्त किया गया है। और ये जो आपका कन्याश्री प्रकल्प जो है एक लक्षित सशक्त नकदी हस्तांतरण योजना है, जिसका उद्देश्य स्कूलों और अन्य शैक्षणिक और कौशल विकास संस्थानों में लड़कियों को बनाए रखना और बाल विवाह को रोकना है। 12 नंबर क्वेश्चन है आपका, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने ध्रुवी उपग्रह प्रक्षेपण यान PSLV C-38 से 31 उपग्रह का सफल प्रक्षेपण किया। तो इसमें आपको बताना है कि इसमें विदेशी उपग्रह कितने शामिल हैं। तो देखिए ऑप्शन है 20, 29, 30 या फिर 25। तो देखिए सही आंसर होगा बी नंबर 29, बी नंबर 29। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए PSLV C-38 के जरिए 712 किलोग्राम वजनी कार्टोसेट 2 श्रृंखला के एक उपग्रह और 30 नैनो उपग्रहों का सफल प्रक्षेपण किया गया। तो इसमें क्या है कि आपका जिसमें कि 31 उपग्रह में, जिसमें भारत के 2 और शेष जो हैं आपके 29 जो उपग्रह हैं वो विदेशों के। तो इसका जो प्रक्षेपण जो किया गया आपका सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा जो कि आंध्र प्रदेश में है, वहां से किया गया। चलिए 13 नंबर क्वेश्चन है आपका, 2017 के G20 का 12वां शिखर सम्मेलन कहां संपन्न हुआ? तो देखिए ऑप्शन आपका है हैम्बर्ग, बर्लिन, फ्रैंकफर्ट या फिर म्यूनिक। तो सही आंसर होगा आपका हैम्बर्ग, ए नंबर। तो देखिए ये आपके चारों जो ऑप्शन हैं ये आपके जर्मनी के फेमस शहर हैं। तो इस तरह के भी आपके क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए हम लोग शिखर सम्मेलन के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए जर्मनी ने G20 शिखर सम्मेलन पहली बार इसकी अध्यक्षता इस बार की है।
तो इस शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता जो है वहां की चांसलर जो है एंजेला मार्केल ने की। इस शिखर सम्मेलन में यूरोपीय संघ के अध्यक्ष सहित सभी सदस्य देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने इसमें प्रतिभागित किया और G20 अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक एवं वित्तीय व्यवस्था से संबंधित मामले पे सहयोग एवं परामर्श का एक महत्वपूर्ण मंच है। तो इसमें आपके 19 देश शामिल हैं और एक आपके यूरोपीय संघ, तो टोटल आपके 20। तो इसमें शामिल सदस्य इस प्रकार हैं, टोटल आपका इसमें लिस्ट है, आप लोग इसको देख सकते हैं। चलिए 14 नंबर क्वेश्चन है आपका, हाल ही में शुरू हुए युद्धाभ्यास मालाबार 2017 के 21वें संस्करण में किन देशों की नौसेना ने भाग ले रही हैं? तो आपको बताना है। तो इसका है मालाबार 2017 में कौन कौन देश आपका युद्धाभ्यास में। तो देखिए इसका सही आंसर है बी नंबर, भारत, अमेरिका और जापान। ये सब क्वेश्चंस आपका एग्जाम में आता है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए युद्धाभ्यास मालाबार 2017 का 21वां संस्करण का आयोजन जो है बंगाल की खाड़ी में किया जा रहा है। ये आपका त्रिपक्षीय है जिसमें कि आपका भारत, अमेरिका और जापान भाग ले रहा है। इस अभ्यास का मुख्य उद्देश्य है तीनों देशों की नौसेनाओं के बीच परस्पर कार्य क्षमता को बढ़ावा और समुद्री सुरक्षा संचालनों के लिए प्रक्रियाओं की आम सूझबूझ विकसित करना। चलिए क्वेश्चन है आपका, हाल ही में चीन ने 2.5 टन का टेलीस्कोप एक लॉन्च किया है जो मार्क 5B रॉकेट से गोबी रेगिस्तान से इसका लॉन्च हुआ है। तो उस दूरबीन का आपको नाम बताना है कि नाम क्या है। तो ऑप्शन देखिए आप लोगों के सामने है। तो इसका सही आंसर चलिए मैं बता दूं आपको, ये आपका है इनसाइट XHMT। तो इनसाइट इसका नाम है, XHMT भी इसका नाम है। तो दो आपका जहां भी ऑप्शन मिले ये आपका दोनों होगा। तो चलिए इसका हम लोग कुछ जान लेते हैं। देखिए चीन ने 2.5 टन हार्ड एक्सरे मॉड्यूलेशन टेलीस्कोप जिसका कि फुल फॉर्म है आपका HXMT, जिसको कि इनसाइट भी कहते हैं, वो लॉन्ग मार्च 4B रॉकेट से गोबी रेगिस्तान में स्थित जियो कुआन उपग्रह से प्रक्षेपण केंद्र से आपका लॉन्च किया। तो इसमें वैज्ञानिकों को ब्लैक होल के विकास और चुंबकीय क्षेत्र तथा पल्सर के भीतरी हिस्सों की जानकारी प्राप्त करने में मदद मिलेगी और यह चीन द्वारा लॉन्च किया गया पहला अंतरिक्ष दूरबीन है। चलिए 16 नंबर क्वेश्चन है, अभी हाल ही में कौन सा देश नाटो का 29वां सदस्य बना? तो चलिए मैं आपको आंसर बता देता हूं, ये आपका डी नंबर है, मांटेनेग्रो। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए उत्तर अटलांटिक संधि संगठन नाटो एक अंतर सरकारी सैन्य गठबंधन है जिसकी स्थापना अप्रैल 1949 ईस्वी में अमेरिका, कनाडा तथा 10 पश्चिमी यूरोपीय देशों के द्वारा आपका वाशिंगटन संधि पर हस्ताक्षर के फलस्वरूप हुई। इसका उद्देश्य एक संगठित सुरक्षा प्रणाली के सृजन हेतु उत्तरी अमेरिका एवं यूरोप के स्वतंत्र एवं स्वायत्त देशों के एक छत्र के नीचे लाना है। इसका मोटो ये है और इसका मुख्यालय ब्रसेल्स में है जो कि बेल्जियम में स्थित है और इसके जो महासचिव हैं वो आपका जेन्स स्टोल्सबर्ग, ये याद रखिएगा आप, इनके महासचिव हैं। तो चलिए ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स जो कि आपका पार्ट 1 है और पार्ट 2 हम जल्दी ही लेकर के आएंगे। तो देखिए करंट अफेयर्स जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल आजकल के सारे एग्जाम में हो गया है। तो रेलवे के एग्जाम में खासकर आपके करंट अफेयर से बहुत सारे क्वेश्चंस की आने की संभावना है। तो इसीलिए मैं करंट अफेयर्स के साथ साथ उससे रिलेटेड फैक्ट भी मैं आप लोगों को बताते चल रहा हूं जिससे कि क्वेश्चंस आपका छूट नहीं सके।